एक ऊंट था और एक चींटी थी। ऊंट और चींटी के बीच बहुत अच्छी मित्रता थी। एक दिन ऊंट और चींटी खेल रहे थे। खेल खेल में ऊंट का पांव चींटी के ऊपर आ गया और चींटी कुचल कर मर जाती है। चींटी मर गई और उसका श्राप ऊंट को लग गया और ऊंट का पांव धीरे धीरे सड़ने लगा। धीरे धीरे ऊंट का पांव कट गया। ऊंट चलते चलते पीपल के पेड़ के पास गया। पीपल के पेड़ ने ऊंट से पूछा, ऊंट भाई आपका ये पैर कैसे कट गया? मुझे चींटी का श्राप लगा है। मुझे भी कहो कैसे तुम्हें चींटी का श्राप लगा? ऊंट पैर सड़े, पीपल के पत्ते गिरे। फिर पीपल के सारे पत्ते झड़ गए। ऊंट वहां से चला गया। पीपल का पेड़ बिना पत्ते का हो गया। थोड़ी देर बाद एक चील पीपल के पेड़ के पास आया। चील ने पीपल के पेड़ से कहा, पीपल भाई आपके सारे पत्ते कैसे गिर गए? मुझे चींटी का श्राप लगा है। मुझे भी कहो ना कैसे आपको चींटी का श्राप लगा? ऊंट पैर सड़े, पीपल के पत्ते गिरे, चील बिना पंख का। इतना कहते ही चींटी का श्राप चील को लग गया। चील के दोनों पंख गिर गए। फिर चील चलते चलते पानी पीने के लिए एक तालाब के पास गया। तालाब ने चील से पूछा, चील भाई आपके दोनों पंख कैसे कट गए? मुझे चींटी का श्राप लगा है। मुझे भी कहो ना कैसे आपको चींटी का श्राप लगा? ऊंट पैर सड़े, पीपल के पत्ते गिरे, चील बिना पंख का सूखा तालाब। इतना कहते ही चींटी का श्राप तालाब को भी लग गया। तालाब का पूरा पानी सूख गया और चील वहां से चला गया। थोड़ी देर बाद एक गाय तालाब का पानी पीने के लिए वहां आई। गाय ने तालाब से पूछा, तालाब भाई आपके पूरे तालाब का पानी कैसे सूख गया? तालाब ने बोला, मुझे चींटी का श्राप लगा है। मुझे भी कहो ना कैसे आपको चींटी का श्राप लगा? ऊंट पैर सड़े, पीपल के पत्ते गिरे, चील बिना पंख का सूखा तालाब, गाय बिना पूंछ की। इतना कहते ही चींटी का श्राप गाय को भी लग गया। गाय बिना पूंछ की हो गई। गाय वहां से चली गई। कुछ देर बाद गोवाल गाय को मिला। गोवाल ने गाय से पूछा, अरे गाय ये तुम्हें क्या हुआ? तुम्हारी पूंछ कहाँ गई? गाय ने कहा, मुझे चींटी का श्राप लगा है। मुझे भी कहो कैसे तुम्हें चींटी का श्राप लगा? ऊंट पैर सड़े, पीपल के पत्ते गिरे, चील बिना पंख का सूखा ताला, गाय बिना पूंछ की कोवाल अंधा। इतना कहते ही चींटी का श्राप कोवाल को भी लग गया और गोवाल अंधा हो गया। बाद में गोवाल ने भगवान से प्रार्थना की। उसके बाद चींटी की आत्मा को शांति मिली और ऊंट का पैर ठीक हो गया। पीपल के पत्ते वापिस पेड़ पर लग गए। चील के पंख वापिस उसे मिल गए। तालाब में था उतना पानी हो गया। गाय की पूंछ उसे वापिस मिल गई और अंधा हुआ गोवाल उसे देखने लगा।